Welcome to Start Pannu Bhai YouTube channel. Like, share and subscribe. Click the red button and hit the bell icon for the new update. And two-time IPA fourth place 2021 and 2022 to support. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। आदाब सत श्री अकाल। अपने तमाम मौजूद सम्मानित दोस्तों का उस्ताद पन्नू भाई यूट्यूब चैनल के पर बहुत बहुत स्वागत है, इस्तकबाल है। आइए एक नए टॉपिक पे हम लोग बात करते हैं जो कबूतरों के लिए बहुत ज़रूरी होता है, ख़ास तौर से बच्चे वाले कबूतर। अगर सारे कबूतरों को दिया जाए तो भी बहुत अच्छा है, वरना बच्चे वाले कबूतरों को ज़रूर देना चाहिए। हमारी मुराद है लोने से। लोना जो होता है तो बच्चे वाले कबूतरों को जब आदमी देता है तो उसके खाने के बाद तो कबूतर उसको खाते बहुत शौक से, तो दाना छोड़ देंगे, लोना पहले खाने लगेंगे। ये भी हम आपको सब करके दिखाएंगे। और लोना खाने के बाद लोना होता क्या, जरा यह समझा दीजिए। लोना होता है थोड़ी सी मट्टी होगी और उसमें मोरंग होती है, जो सीमेंट में डाल के घर वगैरह भी बनाए जाते हैं, मोरंग। और हम लोगों के यहाँ जो पुरानी इमारतें होती थी, यानी महल वगैरह, तो वो जैसे डैमेज हुए, गिर गए, तो उसमें जो जुड़ाई में मसाला काम आता था वो बहुत कारामद था। बड़े शौक से कबूतर खाते हैं और उससे बच्चा बहुत अच्छा तैयार होता है। तो इस तरह का जब कभी ऐसा होता है कि हमने देखा कि कहीं कुछ दीवार गिरी या कहीं पुरानी कोई इमारत है, तो वहाँ से हम लोग उसको बोरियों में भरवा के रख लेते हैं और वो धीरे धीरे कबूतरों को देते रहते हैं। और लोना हम लोग कैसे बनाते हैं, आइए हम आपको ये करके दिखाते हैं। चलिए देखिए कि एक पुराना हमने एक ढक्कन ऐसा ले लिया है और पहले हम इसमें मोरंग डालते हैं, जो हम लोग स्पेशली बोरी भर मंगा के रख लेते हैं और धीरे धीरे उसको मिला के देते हैं। और इसके अंदर एक चीज़ और आप समझ लें, हम लोग पिसी हुई काली मिर्च और थोड़ा सा काला नमक, इन चीज़ों में मिलाते हैं तो कबूतर ज़्यादा शौक से खाते हैं। यूँ तो लोने ही बहुत शौक से खाते हैं, लेकिन अगर ये दोनों चीज़ें मिल जाएं तो हाजिम भी होती हैं और कबूतर शौक से खाता है, तो बच्चे भी हम लोग यही समझते हैं कि अच्छे तैयार होते हैं। आइए पहले मोरंग मिलाते हैं। इसके कहना ऊपर तक पत्थर तक चुन दिया अपने पापा। देखिए जो उसके अंदर मोटा मोटा पत्थर होता है, इसको निकाल देना ही बेहतर होता है कि इसके कोई मतलब नहीं होते हैं, क्योंकि कबूतर खाएगा नहीं तो वहाँ पर कूड़ा भी होगा। तो ये हो गई हमारी थोड़ी सी मोरंग। और ये देखिए ये भी एक पुराने घरों के नीचे जो लोना गिरता है, ये भी वो है। थोड़ा सा हमने इसको भी मिक्स कर लिया, मिलाया और ये इसी में ऐसे कर लिया। ये हुई दो चीज़ें। अब वो चीज़ हम आपको मिला के दिखाते हैं जो पुराने महलों वगैरह में होती है, जो सैकड़ों साल पुराने जो महल होते हैं, उसमें से जो हम लोग मसाला जो होता है उसका है, वो जो हम लोग मिलाते हैं वो बहुत फ़ायदे का होता है। देखिए वो ये चीज़ है, ये खजाना है, ये है वो सैकड़ों साल पुराना बना हुआ मसाला जो आज तक काम आ रहा है। तो यानी इससे होता क्या, मतलब अगर इसका यानी मिक्सचर खाएगा तो क्या होगा। और ये हमको क्या नाम है, ये पूरा मिक्सचर क्या नाम बना के देना पड़ेगा रोज।
कि हफ्ते में या महीने में या 15 दिन में? इसको हम लोग हफ्ते करीब बना लेते हैं और बना के रख लेते हैं। ये एक तरह का इससे दाना हजम बहुत होता है। अक्सर हमने देखा है कि जंगली कबूतरों के अंदर भी ये इस तरह के दाने ज़रूर होते हैं। ये देखिए 3 चीज़ें हो गई। तो ये सैकड़ों साल पुराना मसाला है जो महलों वगैरह में लगा था। ये आपका थोड़ा ये मट्टी हो गई और इसके अंदर है आपकी और इसके अंदर हो गई ये मोरंग। अब इसको हमने ऐसे मिला दिया और कोशिश करिएगा कि ये जो थोड़े थोड़े ऐसे पीस ऐसे होते हैं, ये जितने छोटे हो जाए उतना अच्छा है। और अगर हाथ से ना बने तो तोड़ो, किसी चीज़ से भी आप इसको छोटा कर सकते हैं, यानी एक तरह का पीस ऐसा दीजिए। अब आइए हम क्या मिलाते हैं वो दिखाएं। देखिए ये हो गया काला नमक और काली मिर्च पिसी हुई, ठीक है। तो ये भी हमने थोड़ा बहुत मिला लिया। ये हो गया। अब इससे मज़ा भी बढ़ गया और ये हाजिम भी हो गया। काली मिर्च खुशबू कितनी अच्छी है हाँ, हम बार भी करें कि खुशबू कितनी अच्छी है। बेशक खुशबू तो बहुत अच्छी है। और ये सब्जी बनके तैयार हो गया। अब हम आपको दिखाएंगे कि कबूतर इसको खाने के लिए अपना दाना कैसे छोड़ देते हैं। आइए। तो ये अच्छा, ये जो हमारे खाने में पहले क्या है? ये क्या नाम है? नर। देखिए ये है नर, ये इधर है मादाएं और ये है हमारा ब्रीडिंग वाला सेटअप है ये, जिसमें बच्चे ज़्यादातर निकलते हैं। वैसे इसमें भी निकलते हैं, कुछ जोड़ इसमें भी निकलते हैं। तो अब हमारे पास चूँकि जगह बहुत बड़ी नहीं है, एक मीडियम शौक है, तो हम इसमें करते हैं ये खाना है। इसको हमने दाना पानी इनको कर दिया है। अब ये दाना खा के अंदर चले गए और हम ये देखिए बीच का पट इसका खोल रहे हैं ताकि कबूतर ज़्यादा से ज़्यादा दौड़ लगाएं, ज़्यादा दूर तक आएंगे और फिर आए जाएंगे। तो ये कबूतर के हाजमे के लिए, सेहत के लिए एक बेहतर तरीका है। देखिए ये खाना ये हमने खोल दिया, ठीक है। और ये है हाँ, यानी हम लोग इसको ना पार्टीशन में रखते हैं ताकि जो ना हमारे जो भी थल वाले हैं, यानी थल से मुराद ये जो ब्रीडिंग जो हमारे पेयर्स हैं वो जो है उनको अच्छी खासी दौड़ मिल जाए। देखिए ये हम अब दूसरा खाना खोल लेंगे। ये दूसरा है, ये मादाएं भी हमने बंद कर दी। और ये दो, यानी एक वो खाना था जहाँ पर हमारे जोड़ है ब्रीडिंग वाले बच्चे निकलते हैं, उसमें दूसरा नर वाला था, तीसरी ये मादा वाला है। अब आप देखिए हम इसको यहाँ पर रखेंगे और ये अपना वहाँ से दाना छोड़ के यहाँ कैसे खाने आते हैं, उसकी खुशबू पे चले आएंगे। आओ पीछे पापा वो थोड़ा सा इसको आगे बंद कर लीजिए। अरे वाह, आओ थोड़ा पीछे तो सब आ जाएगी। इसकी हमको लगता खुशबू से चले आ रहा है क्या सब? ये देखिए वहाँ पर अली ने अपना दाना छोड़ा है, जो कुछ थोड़ा बहुत बचा रखा पड़ा था, और वो सारे कबूतर आके इसको खाने लगे। और जब ये खाएंगे फिर खींच के पानी पिएंगे। उसके बाद में ये अपने बच्चों को जो भराएंगे
तो एक तरह के इसमें ताकत भी मिलती है, हाजमा भी अच्छा होता है और दाना भी उनके पेट में ज़्यादा से ज़्यादा जाता है, पानी भी जाता है। तो आपके जो बच्चे हैं वो बेहतर तरीके से तैयार हो सकते हैं। आप चाहें तो अपने सारे कबूतरों के जो आपके पार्टीशन होते हैं उसमें थोड़ा थोड़ा सा लोना ज़रूर रखा करें। और अगर जो बच्चे वाले हैं उनमें तो मेरे ख्याल से जैसे दाना ज़रूरी है उसी तरह से लोना भी ज़रूरी है। अच्छा, ये अगर आपको स्पेशल जो ये चीज़ दी गई है क्या नाम सैकड़ों साल पुरानी, और भी तमाम चीज़ें अगर आपको क्या नाम है उस्ताद से अगर पूछना है तो जो मैं नंबर इस यानी तमाम वीडियोस में लगाता हूँ, तो आप उनसे सीधा कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू में, और आप अपनी क्या कहते हैं वॉइस में आप इनको जो है जो भी चीज़ आपको बतानी है वो आप पूछ सकते हैं, फिर आपको ये पूरा आंसर करके उसको दे देंगे। और दूसरी चीज़ ये है कि ऐसे ही तमाम बहुत सारी ऐसी वीडियोस आएंगी इंफॉर्मेटिव जो कि आपने कभी भी देखी नहीं होगी विद द प्रैक्टिकल। तो उस्ताद पन्नू भाई आपको ये सब प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे और फिर आपको जो है बहुत सारा आपका शौक़ में इजाफा होगा, जिससे कि आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो उस्ताद ये अब देखिए ये सिलसिला है और सारे कबूतर अपना दाना छोड़ देंगे। थोड़ी थोड़ी देर बाद जो देर होती जाएगी सारे कबूतर यहाँ पर आ जाएंगे। एक तरह की इसकी खुशबू भी होती है, मज़ा भी होता है और फ़ायदा तो होता ही है। तो वीडियो अगर हमारे दोस्तों को पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। अल्लाह हाफिज़।